आजकल स्ट्रीट पार्किंग की वजह से ग्राउंड फ्लोर मिलना थोड़ा मुश्किल हो गया है, इसलिए हम लेके आए हैं बटुकजी अपार्टमेंट। 3 बेडरूम 3 बाथरूम का ग्राउंड फ्लोर पे फ्लैट है। 8 फीट डोर हाइट के साथ CNC फिनिश में आपको डोर मिलेगा, जिसमें डिजिटल लॉक लगा हुआ है, फिंगरप्रिंट, कार्ड एक्सेस और पासवर्ड से आप इसको ओपन कर सकते हैं। हम आ गए हैं लिविंग एरिया में। यहाँ पे आपको टीवी पैनल मिलेगा PVC फिनिश के साथ। इस वॉल पे आपको POP फिनिश की गई है। यहाँ पे स्प्लिट AC के लिए फिटिंग्स दी गई हैं। ये एक PVC स्लाइडिंग विंडो आपको मिलेगी फ्रेश एयर के लिए। फॉल सीलिंग की गई है, स्ट्रिप लाइट्स हैं, कंसील्ड लाइट्स लगाई गई हैं, काफी डे लाइट भी आ रही है फ्लैट में। यहाँ पे आपको शैंडलियर मिलेगा और ड्राइंग एंड डाइनिंग में 3 काफी डिजाइनर फैंस जो कि रिमोटली ऑपरेटेड हैं। यहाँ पे हमारा यू शेप किचन, यू शेप काउंटर टॉप आपको मिलेगा, जिसमें ग्लैन का टफन्ड ग्लास के साथ स्ट्रॉ होब एंड ग्लैन का चिमनी होब लगा हुआ है। यहाँ पे मल्टी फंक्शनल आपको सिंक मिलेगा। ये वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। यहाँ पे हमारा लिविंग एरिया, इस वॉल पे आपको PVC फिनिश मिलेगी, जिसमें ये एक्रेलिक टाइल्स भी लगी हुई हैं और स्प्लिट AC के लिए फिटिंग दी गई है। एक फैन लिविंग एरिया में है। यहाँ पे हमारा शोकेस के लिए स्टोरेज बनाई गई है। काफ़ी एम्पल स्पेस यहाँ पे है स्टोरेज में अभी। और ये वुड फिनिश में आपको PVC पैनल यहाँ भी मिलेंगे। ये हमारा फर्स्ट बेडरूम, अटैच्ड वॉशरूम के साथ फर्स्ट बेडरूम। फॉल सीलिंग बेडरूम में की गई है। एक विंडो भी आपको वेंटिलेशन के लिए मिलेगी। स्प्लिट AC की फिटिंग्स हैं। सभी वॉशरूम में जैक्वार की फिटिंग्स आपको मिलेंगी। एंड ये हमारा टीवी पैनल। दिस इज आवर सेकंड बेडरूम। यहाँ पे शोकेस के लिए एक स्पेस दिया गया है। यहाँ पे हमारी अलमीरा और एक बिग साइज आपको यहाँ स्लाइडिंग विंडो भी मिलेगी। मॉस्किटो नेट भी लगे हुए हैं। ये हमारा कनेक्टेड वॉशरूम, सभी जैक्वार फिटिंग्स के साथ न्यूली रेनोवेटेड ये है अपार्टमेंट है। अभी हम चलते हैं हमारे थर्ड एंड लास्ट बेडरूम में। दिस इज आवर लास्ट बेडरूम, कनेक्टेड बालकनी एंड वॉशरूम के साथ। यहाँ पे हमारा वॉशरूम, पूरी वॉल पे अलमीरा, फॉल सीलिंग की गई है। यहाँ पे हमें 2 साइड पे बालकनी मिलेगी। ये अभी लॉक्ड है। यहाँ से हम आपको बालकनी दिखाएंगे। स्लाइडिंग डोर के साथ बालकनी, ईस्ट फेसिंग है। यहाँ पे आपको सुबह यहाँ पे सनलाइट मिलेगी। मेरा नाम है लक्ष्य सांगवान। लोकेशन है सेक्टर 3 बटुकजी अपार्टमेंट। आस्किंग प्राइस 2,42 लाख। जल्दी विजिट प्लान कीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।